नहीं है कि आप सीट के ऊपर आप कर का गलत इस्तेमाल करें और पर्सनल अगर कोई रिमार्क्स आए या कोई बात आई तो है तो उसके ऊपर नईम पंजोधा साहब ये एक सेकंड एक मिनट अच्छा नहीं पजोदा साहब ये कहेगा की इमरान खान साहब बहुत ज्यादा इख्तलाफ बहुत ज्यादा तनकीद करते रहे माजी करीब में चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर आज जब इमरान खान साहब वहाँ पर पहुंचे अदालत के अंदर क्या कुछ हुआ जब इमरान खान और उनका अमना सामना हुआ चीफ इलेक्शन कमिश्नर का देखिए कोई बिल्कुल नॉर्मल रूटीन के मुताबिक वहाँ पे सारी कार्रवाई हुई किसी तरह से कोई ना सवाल हुआ ना जवाब हुआ सिर्फ और सिर्फ वॉरंट की हद हाँ तक हमने वहाँ पे सरेंडर किया और जो कल से एक हाइप क्रिएट की गई थी कि गिरफ्तारी हो रही है गिरफ्तारी हुई रूटीन में तश्किल दे दी गई है आई साहब जो है वो इसके ऊपर इजलास बुलाया और पुलिस जा रही है तो वो चीज जो है अब खत्म होगी अब इसमें गिरफ्तार नहीं किया जा सकता अब नेक्स्ट डेट के ऊपर आठ दो तारीख के लिए समाप्त रवैया कैसा था चीफ इलेक्शन कमीशन रवैया रवैया बहुत अच्छा था बेहतरीन था किसी तरह से वो कोई वहाँ पे इस तरह का नहीं था चीफ इलेक्शन कमीशन तो आए थे ही नहीं इतने हैं कि अब देखते हैं कि जिस तरह से सरकार केस तो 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 ने केसेस बना दिए पूरे पाकिस्तान में कभी कोटा दर्ज होता है कभी सैफर वाला मामला उठा दिया जाता है कभी जो है वो उसके ऊपर बगावत के मुकदमे दर्ज कर दिए जाते हैं तो केसेस से अगर उस दिन इस तरह की पेशी ना हो तो जरूर पेश होंगे खान साहब तो किसी जगह पे ना भाग रहे हैं आप देख लें कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर कल जिस तरह की सूरत हाल थी वहाँ पे जैसे प्लांट करके लोग लाए गए थे और जो नाराबाजी की और अदालत के ऊपर जैसे हमला किया गया फिर बाद में एक लिक्विड था या क्या था एक बोतल जो है, है वो फेंकी गई जी देखिए देखिए खड़ा होने से कोई फर्क नहीं पड़ता खड़े हैं तो कोई बात नहीं है लेकिन यह है कि जो ये सिर्फ और सिर्फ खान साहब की जो है तस्दील की जा रही है अदालतों के अंदर पेश करके अदालतों के अंदर बुला के जो कि स्टेटमेंट राना सनावला ने ये दी थी कि खान साहब जो है वो उसको मैं इतना भगाऊंगा कि वो खुद कहेगा कि मुझे गिरफ्तार करो तो सिर्फ और सिर्फ वो प्रैक्टिस हो रही जब भी खान साहब पेशी के लिए आते हैं यही कहा जाता है कि आज गिरफ्तार करेंगे कल गिरफ्तार करेंगे लेकिन रिलीफ पर रिलीफ खान साहब को मिल रहा है हवाएं बदलना शुरू हो गई हैं क्या मामला बेहतरी की जानक जा रहे हैं इमरान खान ये हाँ। है कि कोई रिलीफ नहीं है जितने केसेस बनाए गए हैं वो सारे बोगस हैं चार मुकदमात में अगले दिन आपने देखा कि ऑर्डर आया है ऑर्डर के अंदर उन्होंने कहा कि सरकार ने कोई सबूत ही नहीं दिया तो जब सबूत ही ना हो केस के अंदर तो बेल तो कन्फर्म होनी है इसी तरह से जो प्री रेस्ट बेल है जिन जिन लोगों में जिन जिन केसेज में खान साहब जो है वो पेश हो रहे हैं उनमें अगर बेल हो रही है तो केसेज ही ऐसे हैं कमजोर बनाए गए हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर उनको बेलें मिलती हैं और रिलीफ वाली सिर्फ बात की जा रही है रिलीफ दिया जा रहा है केस कोई एक है ही नहीं किसी तरह से कोई मजबूत जिसमें वो जो खान साहब को गिरफ्तार करें ये सजा दें तो ये सारी जो टैक्टिस की जा रही है वैसे जी इसके ऊपर मैंने वो पहले बताया की इलेक्शन कमीशन जो है वो कानून के मुताबिक नहीं है जो कंटेप्ट प्रोसीडिंग है वो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट वो करती है और सो मोटो का इख्तियार तो बिल्कुल ही नहीं है वो सुप्रीम कोर्ट के पास है और ये जो नोटिस भेजा गया वो गैर कानून लास्टली बताइए खान साहब से आपकी वोकला की मुलाकात हुई है रात को क्या बॉडी लैंग्वेज क्या कहना है लेकिन रात को जो मुलाकात हुई है तकरीबन कोई हमारी घंटा जारी रही है

कि क्या वो सियासी इस्तेमाल हुआ है या नहीं हुआ है तो आप उसका रिजल्ट देख लें एक चलती फिरती हुकूमत को जिस तरह से गिराया गया उससे साबित हो गया कि वो वाकई बाहर से धमकी मिली थी और ये सारी बहुत बहुत